यह है नॉइस बड्स N1 Pro। क्या ये आपके लिए एक परफेक्ट वायरलेस TWS बन सकता है? तो चलो देखते हैं। सबसे पहले डिजाइन की बात करें तो लाइट वेट एंड कॉम्पैक्ट डिजाइन देखने को मिलता है TWS में, जो कि पॉकेट फ्रेंडली है। क्रोम फिनिश के साथ प्रीमियम फील देखने को मिलता है TWS में। अगर फिटिंग की बात करें तो काफी कंफर्टेबल फिटिंग देखने को मिलता है TWS में। इसमें ब्लूटूथ 5.3 के साथ सीमलेस कनेक्टिविटी और अप टू 60 आवर तक का प्लेबैक टाइम देखने को मिलता है। इसमें फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है। सिर्फ 10 मिनट चार्ज करने पे 200 मिनट तक का प्लेबैक टाइम निकाल के देता है TWS। अप टू 30 dB तक का नॉइस कैंसिलेशन देखने को मिलता है TWS में। इस TWS में ट्रांसपेरेंसी मोड भी देखने को मिलता है, जो कि थोड़ा और अच्छा हो सकता था। इस TWS में गेमिंग करते वक्त अप टू 40 मिलीसेकंड तक का लो लेटेंसी देखने को मिलता है। इन बड्स में IPX5 का वाटर रेजिस्टेंट देखने को मिलता है, जो कि इसको स्वेट प्रूफ बना देता है। साउंड क्वालिटी की बात करें तो काफी क्लियर साउंड क्वालिटी देखने को मिलता है, बट मुझे पर्सनली लाउडनेस थोड़ा कम लगा, जो कि थोड़ा और बेहतर हो सकता था। इस TWS का प्राइस जो है वो 1499 है। 1500 के नीचे एक जबरदस्त वैल्यू निकाल के देता है ये TWS। तो अगर आपको एक अफोर्डेबल और फीचर्स पैक TWS चाहिए तो आप इसको ले सकते हैं। बेस्ट बाइंग लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा।